अस्सलामुअलैकुम गाइस, तो कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज आपका भाई आपके लिए लेके आया मोबाइल साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने का आसान तरीका। मतलब आपके फ़ोन की आवाज़ आपको सही से नहीं आ रही, कोई भी आप वीडियो चलाते हैं या कोई भी आप सॉन्ग सुनना चाहते हैं तो आपका फ़ोन आपको सही से मतलब फ़ोन की आवाज़ नहीं दे रहा, जैसे उसकी आवाज़ होती है वैसे आवाज़ नहीं आ रही, साउंड प्रॉब्लम कर रहा है। कोई भी कॉल आती है आपको पता ही नहीं चलता क्योंकि साउंड बहुत ही कम होता है, जिसकी वजह से आपको आवाज़ सुनाई नहीं देती। तो आज इसी प्रॉब्लम को मैं हल करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका लेके आया हूँ। एक दो ट्रिक ऐसी हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आपकी 100% मैं श्योर कहता हूँ कि सॉल्व हो जाएंगी। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना ब्रेक लगाए। तो आपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद यहाँ आपने साउंड एंड वाइब्रेशन ढूंढ देना है। ठीक है, अगर आपको नहीं मिलता तो आप ऊपर यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ ऊपर ही सामने ही होता है साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन। ये देखें, यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपने इसे ओपन कर लेना है सिंपल। ठीक है, ओपन करने के बाद ये देख सकते हैं आपके सामने, जैसे ही मैंने ओपन किया ये सारे ही ऑप्शन ऑफ हुए हैं। मतलब मीडिया का भी ऑप्शन फुल ऑफ है, कॉल वॉल्यूम का भी, रिंगटोन का भी, नोटिफिकेशन, अलार्म, मतलब सारे ही ऑप्शन आपके पहले से ही ऑफ पड़े हैं। इसकी वजह से आवाज़ आनी क्या है यार, सारा कुछ तो आपने बंद किया हुआ है। अगर आपने नहीं किया तो क्या पता खुद हो गया है। तो ये आपने सबसे पहले ऑन कर देना है। ठीक है, ये A to Z आपने सारे ही ऑन करने हैं। ये देखें, ऑन करने के बाद साथ ही आपकी आवाज़ में बिल्कुल साथ ही आवाज़ ठीक हो गई है ना। तो ये देखें, इन सब को ऑन कर देना है आपने। अगर आपके सामने देखें कोई भी ये ऑप्शन ऑन है ऊपर यानी कि, तो ये भी आपने ऑफ कर देना है। ये करने के बाद ये तो मतलब यहाँ से स्टेप कंप्लीट हो चुका है, मतलब आवाज़ का आपका जो भी इशू था वो कंप्लीट हो चुका है। दूसरा, अगर आपको कॉल आती है आपको पता नहीं चलता यार कॉल आई, आपको पता भी नहीं चला कॉल आई थी, वो क्यों नहीं पता चलता। ये देखें आपके सामने ऊपर स्क्रीन पे सबसे ऊपर यहाँ वाईफाई का ऑप्शन शो हो रहा है, उसके साथ मतलब क्लॉक का, और उसके साथ थोड़ा सा छोटा सा मतलब चांद का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये क्यों आ रहा है, इसका मतलब कैसे बंद करें। ये जब भी आपके ऑप्शन ऑन होगा उसके बाद आपकी कोई भी कॉल आपको पता ही नहीं चलेगी आई है या नहीं आई, आप रिसीव नहीं कर सकते क्योंकि आपके फ़ोन को इसने मतलब ब्लॉक किया हुआ है। ये डोंट डिस्टर्ब मोड होता है, जब ये आप ऑन करते हैं तब आपकी कोई भी कॉल वगैरह आती हैं तो आपको पता नहीं चलता। तो ये कैसे बंद करना है, इसको बंद करने का आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो ये देखें, आपको इसका मैं तरीका बताऊंगा कि कैसे आपने इसे ऑफ करना है। ठीक है, ये देखें यहाँ पे लिखा नोटिफिकेशन, आपने यहाँ क्लिक कर लेना है। अगर आपको नोटिफिकेशन में नहीं मिलता तो आप ऊपर सर्च भी कर सकते हैं डोंट डिस्टर्ब मोड। ठीक है, ये देखें यहाँ पे लिखा है डोंट डिस्टर्ब, आपने यहाँ पे क्लिक कर लेना है। इधर क्लिक करने के बाद देखें ये डोंट डिस्टर्ब मोड पहले से ऑन है। उन्होंने नीचे लिखा भी हुआ है इन डोंट डिस्टर्ब मोड यू विल ओनली रिसीव नोटिफिकेशन फॉर अलार्म, टाइमर एंड कैलेंडर इवेंट्स। मतलब ये नोटिफिकेशन और अलार्म कोई भी चीज़ यहाँ जब ये ऑन होगा आप रिसीव नहीं कर सकते, वो कह रहे हैं। तो जब इसे आप ऑफ कर देंगे, देखिए ऊपर से ऑप्शन ऑफ हो चुका है, फ़ौरन ही आपको जो भी कॉल थी या जो भी मैसेजेस आए थे वो आपके ऊपर स्क्रीन पे शो करवाना शुरू कर देंगे। ठीक है, इसे आपने बंद करना है, इसकी वजह से आपकी कॉल या मैसेज आपको रिसीव नहीं होते। तो ये था सारा तरीका। उम्मीद है आपको वीडियो को समझ आ गई है। अगर वीडियो को समझ आ गई है तो भाई लोग एक लाइक बनता है, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है ताकि मैं आपके पास और ऐसी अदर वीडियोज़ लेके आता रहूँ। ओके, मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।